ये Hyundai की i20 है और इसमें जो है बहुत ही एबनॉर्मल नॉइस हो रही है। सुनाता हूँ मैं आपको गाड़ी लगा के। इसमें जो है बॉल जॉइंट की आवाज़ आ रही है, व्हील जॉइंट की। ओके फ्रेंड्स, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।